है दोस्तों, कैसे हो आप लोग। ये देखिए मेरा कितना अच्छा गाड़ी है। ये देखिए क्यूट क्यूट चक्कर है। ट्रैक्टर जेसीबी ये सब हम चलाएंगे। ये देखिए कितनी अच्छे से ये चलेगा। बहुत ही मज़ा आने वाला है दोस्तों। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक भी कर देना। थैंक यू। आगे देखते रहिएगा, बहुत ही मज़ा आने वाला है।